गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल अंसार्स फोटोग्राफी। तो आज हमारा दूसरा व्लॉग है। पहले व्लॉग में मैंने आपको इंट्रोडक्शन नहीं दिया था। मेरा नाम अंसार अहमद है, श्रीनगर से हूँ। मैं एक वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर हूँ। तो आज का जो व्लॉग है, हम जा रहे हैं आज राजपेरियन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि डक्सुम में है। तो दो ग्रुप्स होंगे हमारे। एक बर्ड वॉक के लिए होगा जिनको मैं हेड करूँगा, दूसरा होगा JKMSC की तरफ से ट्रैकिंग का जिनको अहमद आदिल हेड करेंगे। तो बिना आपका टाइम वेस्ट करते हुए हम शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। गाइस, तो यही है वो रास्ता जहाँ से हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर जाते हैं और यहाँ से लगभग हमें 2 किलोमीटर जाना पड़ा फ़ोटोग्राफी करने के लिए, जहाँ पे हम असली स्पीशीज़ देख रहे थे। और ये वाला ब्रिज भी है जो आप क्रॉस करोगे, इसके बाद ही आपको पता चलेगा असली डीप फॉरेस्ट में आपको बहुत सारे क्रीचर्स मिलेंगे और वहाँ पे ही आप असली फ़ोटोग्राफी कर सकते हो। और गाइस, अगर फॉरेस्ट में जाओगे ऐसे नाले तो तुम्हें क्रॉस करने पड़ेंगे, वहाँ पे ब्रिज नहीं मिलेगा क्योंकि ये नेचुरली क्रिएट हुए होते हैं। गाइस, यहाँ पे हम फोटोग्राफी कर रहे थे, बर्ड फोटोग्राफी। तो यहाँ पे हमें एक बर्ड मिला, बहुत ही छोटा है, विंटर वेरिन। लगभग हमें आधा घंटा मिला उसका फ़ोटो लेने में, बहुत टफ होता है। सो गाइस, ये है वो वाला परिंदा जिसको लेने के लिए लगभग हमें आधा घंटा वेट करने पड़ा। लगभग बहुत अच्छा ही फ़ोटो आया है। अगर आपको ऐसे फ़ोटोज़ और देखने हैं, डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम की लिंक है। हमारी 20K की फैमिली होने वाली है। अगर किसी को इतने ही अच्छे फ़ोटोग्राफ्स देखने हैं बर्ड्स के जो हम यूजुअली नहीं देख पाते हमारे स्ट्रीट्स पे, तो काइंडली फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। सो गाइस, बस आज के लिए इतना ही। आपको पता ही है हम बर्ड फोटोग्राफी के लिए गए थे जिसमें पेशेंस और साइलेंस बहुत ज़रूरी होता है, वरना आपको एक फ़ोटो भी नहीं मिलेगा। सो आज के व्लॉग के लिए इतना ही। तब तक के लिए स्टे लोडेड, पीस।